क्या आपको जापानी फल के फायदे का पता है क्या आपको अमलोक के फायदे का पता है अस्सलाम वालेकुम मैं हकीम डॉक्टर खुर्रम रतीीफ़ उम्मीद करता हूँ आप सब खैरियत से होंगे और मैं खुश आमदी कहता हूँ लोगों को जो मेरी बनी है जैसा कि हाजरीन नाजरीन आज का जो टॉपिक है वो है जापानी फल जापानी फल में विटामिन सी होता है विटामिन ए ए होता है और इसके अलावा इसमें फाइबर है कैल्शियम है और इसके अलावा इसके अंदर ऐसी चीजें हैं जो शुगर के लिए और इसके अलावा मोटापे को कम करने के लिए और दिल के अमराज़ को कम करने के लिए बहुत सी इसमें चीज़ें पाई जाती हैं इसका जो जायका होता है मीठा होता है और इसको खाने के बाद जो मुंह है अमूमन खुश्क हो जाता है इसलिए इसका मजाज जो है गर्म खुश्क मजाज होता है ये चीनी का फल है चीन का फल है और इसके अलावा इसको अगर एक सुबह अगर सुबह शाम हम इसका इस्तेमाल करें तो इन शाह इसके बहुत ज्यादा फायदे हैं अमूमन आपने दो देखा होगा कि ऐसी औरतें जिनको डिलीवरी के बाद पेन होती है पे पठों पे कचाव आता है और इसके अलावा जो घरेलू औरतें होती हैं जो घर का रोजमर्रे का काम करती हैं अगर वो सुबह शाम एक इसका इस्तेमाल करें तो इन शाह उनके जो जिसम में है अनर्जी पैदा हो जाएगी अमूमा आपने देखा होगा कि ऐसे बच्चे जो स्कूल से आते हैं फौरी तौर तो पे थक जाते हैं तो अगर उनको इस्तेमाल करवाया जाए तो उससे भी मामला ठीक हो जाएंगे वैसे आंतों के लिए आंतों के वरम के लिए बहुत अच्छी चीज़ है और इसके अलावा जिस जिन लेडीज़ को पीरियड का मसला है या इसके अलावा लकोरिये का मसला है अगर वो इस्तेमाल करते तो इन श्लाजिल वो भी मामला ठीक हो जाएंगे और जिनको फेफड़ों में पानी आ जाता है अगर वो इसका मतवातर इस्तेमाल करे तो इन शह इसके इस्तेमाल से जो फेफड़ों का पानी है वो खुश्क हो जाएगा जिसको सांस का मसला है खांसी का मसला है नजले का मसला है जुकाम का मसला है कुत मदाफ़त जिसकी बार बार जो है कम हो जाती जिसकी वजह से बीमारियां मुख्तलिफ़ अटैक करती हैं फिर इसके अलावा जोड़ों में दर्द रहना और पटों में खिचाव रहना दिल की कमजोरी हो जाना हार्ट अटैक का मसला होना ब्लड प्रेशर हाई कोलेस्ट्रोल का रंग साफ ना होना जुदियाँ पड़ जाना अगर उस सूरत में इसको इस्तेमाल करवाया जाए तो इन शहजल आपके जो मामलात हैं बिल्कुल ठीक हो जाएंगे उम्मीद करता हूँ आपको मेरी ये वीडियो पसंद आई होगी इसको लाइक और शेयर लादने कीजिए।